फिलहाल गर्मी बहुत बढ़ गई है, गर्मी और धूप, इसलिए हम एक देसी जुगाड़ कर रहे हैं पंछियों के पानी और खाने के लिए। तो फाइनली हमारा जुगाड़ इन बेजुबा परिंदों के लिए कंप्लीट हो चुका है। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कि हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।